फाइनली पिकनिक जाने का प्लान सक्सीड हुआ और ये रहा बस, ये होते हुए जाएंगे। हम लोग पिकनिक जा रहे हैं। हम लोग नहीं दिख रहे हैं, नीचे की थोड़ा। हेलो भैया है। और हम लोग पहुंच गए यहाँ।
हाँ, तो पानी में करने के लिए यहाँ अच्छा। Lovely. एक बार बार दिन ये गाए तुम जियो हजारों साल ये मेरी है आरज़ू 100 साल जी के का बुढ़िया कर हैप्पी बर्थडे टू यू जूते के पत्ते होते हैं मच्छर कहाँ के बीच हाथ खतरनाक पार हाथ दोनों से खेलवेल
तरफ अलग अलग टाइप के गाने बज रहे हैं और संडे होने के कारण काफी क्राउड भी जमा है आज। तो यही लोग हैं, ये देखो हीरो सबसे ज्यादा। पानी मजा आता। माय गॉड गजब। ये मेन वाटरफॉल। यहाँ से लो, यहाँ से। भैया मेरा रिकॉर्डिंग बना दीजिए वीडियो। तो ये था हम लोग का पिकनिक। हम लोग यहाँ आए, खूब सारी मस्ती की, वाटरफॉल देखा, काफ़ी अच्छी जगह है आने के लिए। और आपको वीडियो भी अच्छा लगा होगा तो इसे लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को ऐसे ही और भी वीडियो देखने के लिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग।